वेलकम टू एन ऑल न्यू व्लॉग फ्रॉम द ईस्टर्न कोस्ट ऑफ इंडिया पॉन्डिचेरी। हालांकि मैंने ये जगह लास्ट ईयर एक्सप्लोर करी थी, मैं वहां एक महीना रुकी थी क्योंकि मुझे ईयर इन्फेक्शन हो गया था बिकॉज ऑफ डाइविंग, विच इज टोटली अनदर स्टोरी। बट इस वजह से मैंने पॉन्डिचेरी और उसकी आसपास की जगह बहुत एक्सप्लोर की, विच वॉज एन अमेजिंग एक्सपीरियंस ऑल टुगेदर, क्योंकि इन सारी जगहों के बारे में कोई भी बात ही नहीं करता है। अक्सर लोग वीकेंड पे जाते हैं व्हाइट टाउन देखने, बीचेस देखने, बट पॉन्डिचेरी इज मच मोर देन दैट, जो मैं आपको भी बताने वाली हूँ। दीज आर टॉप 5 प्लेसेस दैट आई लव्ड एंड यू शुड पर्सनली एक्सप्लोर बिकॉज दीज आर अमेजिंग, वेरी यूनिक एंड ऑल्सो विल गिव यू सो मच मोर देन व्हाट व्हाइट टाउन एंड बीचेस कैन ऑफर। Number one place that definitely tops the list will be Pichavaram Mangrove Forest, which is the second largest mangrove forest in the world. The one thing that blew me away about this place is that it acted as a bio shield during the 2004 tsunami. ये जगह online तो वैसे लिखा है 1100 hectares, 111 hectares की है, but हमें हमारे boat guy बोल रहे हैं कि 6000 hectares है, so I don't know क्या सच है, आप लोग बताइएगा अगर आपको पता है तो। और भैया कह रहे हैं कि आपको एक महीना लगता है ये पूरा एरिया एक्सप्लोर करने में। सो ये एरिया बे ऑफ बंगाल जाके मिलता है और बीच में एक बहुत ही सैंड का बेड है जिससे सेपरेटेड है, सो इट इज वेरी कूल। आप डिफरेंट डिफरेंट पैकेजेस ले सकते हो बोट राइड के, एक घंटा, दो घंटा, एंड डिपेंडिंग ऑन दैट द कॉस्ट वेरी। सेकेंड प्लेस ऑन द लिस्ट इज ओसुडू लेक, अ मैन मेड लेक वेर यू कैन सी अ बेड ऑफ लोटस फ्लावर्स। यूजली पीपल गो टू द मेन एंट्री स्पॉट जहाँ पे पिकनिक के लिए फैमिलीज आती हैं, बट देर इज अ सेक्लूडेड रोड जहाँ से आपको बहुत ही बेहतरीन व्यूज मिलेंगे और बहुत ही शांति है। So here I can see all the names of the birds that can be spotted here. So basically this place is a gem for all the bird watchers, for photographers. It is mind-blowing. Third on the list is Trankyobar, which is also close to Pichavaram Mangrove Forest. So is jagah ya to aap Pichavaram ke saath hi explore kar sakte ho ya aap ek alag road trip plan kar sakte ho all together on a very new day. Now why I'm recommending Trankyobar is because it feels like a Danish colony. So this is the main street jahan pe aapko Trankyobar vibe milegi, aur jab aap Trankyobar ka gate cross karte ho to aapko एक बहुत ही कॉलोनियल इंफ्रास्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। यहाँ पे बहुत सारे डैनिश स्ट्रक्चर हैं जैसे मेरे पीछे। सो दिस प्लेस इज गिविंग मी अ हॉन्टेड वाइब क्योंकि मेरे पीछे ग्रेवयार्ड है जो चर्च में था, और यहाँ पर एक्चुअली एक हाउस है विच आई फील इज एन अबैंडन्ड हाउस, ऑल्दो डैनिश वाइब्स है बहुत ज्यादा इसकी, बट कोई भी नहीं है, बंद है। रात को यहाँ पे बहुत ही ज्यादा स्केरी फीलिंग आती होगी। सो अपार्ट फ्रॉम ऑल ऑफ दिस, this guy statue can also be seen who did a lot of first things over here. Now he has done some 24 first things. Ab main 24 cheeze to nahi yaad kar sakti, but some of the prominent ones are: he was the first Protestant missionary to India, first royal missionary from Denmark. He was also the first person to translate Tamil books to German. He was the first person to introduce printing press in India, amongst so many other things. यहाँ पे आपको एक 700 ईयर ओल्ड शिवा टेम्पल भी मिलेगा और ओशन वाइब यहाँ की बहुत ही ज्यादा सुंदर है। नेक्स्ट ऑफ कोर्स इज ऑरोविल, विच हैज टू बी ऑन टॉप ऑफ दिस लिस्ट। ऑरोविल इज अ यूटोपियन पैराडाइज दैट बिलीव्स इन अनएंडिंग एजुकेशन, क्रिएटिविटी एंड कॉन्स्टेंट प्रोग्रेस। Famously known as the experimental society in human unity to transform consciousness. My favorite part over here was the giant swing in the youth center and tree houses, which we visited after taking permission in Auroville, but I will highly recommend you guys to understand this place and its existence rather than just visiting it. Last but not the least is scuba diving in Pondicherry. Now everyone thinks that Pondicherry's diving will be super bad, but honestly I loved every bit of it. I did my open and advanced courses here where I was able to explore the beautiful quarries as well as dive in the ocean. Now Pondicherry has an artificial reef, as all the natural reef ecosystem is very far away from the shore, so an artificial reef has been created by using palm leaves which helps our fishermen and provide a new ecosystem. So
सो यू सी पॉन्डिचेरी लोग सिर्फ वीकेंड पे जाते हैं, बट वीकेंड इज नॉट इनफ टू शो यू ऑल द साइड्स ऑफ पॉन्डिचेरी. बहुत कुछ है एक्सप्लोर करने के लिए एंड ऑल दीज प्लेसेस आर वेरी वेरी यूनिक टू ईच अदर. आई होप दिस वीडियो वॉज हेल्पफुल. और अगर आप यहाँ पे जा रहे हो, प्लीज डू टेल मी, आप नीचे अपना एक्सपीरियंस कमेंट करना कि अगर आपको यहाँ पे मजा आया या नहीं आया है, डाइविंग कैसा था, प्लीज कमेंट बिलो. मैं सारे लिंक्स पॉन्डिचेरी के नीचे भी दे रही हूँ, यहाँ पे प्लेलिस्ट भी है, ऊपर कार्ड्स भी देख सकते हो जहाँ पे मैंने बाकी पॉन्डिचेरी के व्लॉग्स कवर करे हैं और अपना एक्सपीरियंस बताया है डाइविंग का. बाकी लाइक शेयर कॉमेंट सब्सक्राइब फॉर द एल्गोरिथम बिकॉज इट हेल्प्स इमेंसली. एंड आई विल सी यू गाइज इन द नेक्स्ट वीडियो. अंटिल देन बाय एंड टेक केयर.